तो गाइस अभी हम लोग हैं अकोला अमरावती हाईवे पर, जो नेशनल हाईवे 6 है जो अकोला से नागपुर जाता है। और जो हमारी जो मारुति 800 है वो अचानक से गाइस बंद हो गई और ये बिल्कुल भी स्टार्ट नहीं हो रही थी। क्रैंकिंग हो रहा था, बिल्कुल भी स्टार्ट नहीं हो रही थी। तो इसके अंदर हमें जो है फॉल्ट देखने मिला, इधर लगा, बस छोड़ दो थोड़ा थोड़ा सा। तो गाइस हम लोगों ने चेक किया, ये जो आप देख रहे हो ये पाइप, ये है हमारा फ्यूल लाइन का पाइप जो हमारे फ्यूल टैंक से आ रहा है। इसके अंदर पेट्रोल बिल्कुल भी नहीं आ रहा था गाइस, बिल्कुल भी नहीं, एक बूंद भी पेट्रोल नहीं आ रहा था, आप देख सकते हैं। लेकिन क्या इसका मतलब ये है हमारा फ्यूल मोटर या फ्यूल पंप हमारा खराब हो चुका है? तो बिल्कुल भी नहीं गाइस। ऐसे वक्त में आप लोग को भी पैनिक नहीं होना है। सिंपली हमें ये देखना है कि ये जो रिले होता है, ये देखिए ये है रिले, हमारा फ्यूल पंप का रिले। इसको आप कैसे आइडेंटिफाई करेंगे? इसके नीचे होता है ब्लू कलर का कनेक्टर। तो ये जो है हम लोगों ने गाइस रिप्लेस कर दिया है। अगर आपके पास स्पेयर वाला नहीं है तो आप ये वाला जो रिले होता है, ये हमारा रेडिएटर फैन का रिले होता है जो वाइपर मोटर के पास लगा हुआ होता है। तो फिलहाल आप इसको इससे रिप्लेस करके भी चेक कर सकते हैं। और हमारी जो गाड़ी है वो स्टार्ट हो चुकी है गाइस। तो इसी तरह से आप लोग भी डायग्नोस कर सकते हैं। अगर वीडियो अच्छी लगी और अगर ये सोल्यूशन आपको अच्छा लगा तो जरूर हमारे वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। थैंक यू।